मेरे प्यारे प्रियंका जी, आपके लिए शायरी है, जरा ध्यान से सुनिएगा। तो चलिए शायरी को स्टार्ट करती हूँ। प्रियंका जी, कुछ सोचूं तो तेरा ही ख्याल आता है कि प्रियंका जी, कुछ सोचूं तो तेरा ही ख्याल आता है, कुछ बोलूं तो तेरा ही नाम आता है। कब तक छुपाऊं अपने दिल की बात को, कि कब तक छुपाऊं अपने दिल की बात को, ते हर बात पर मुझे प्यार आता है।